हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल सागर इलेक्ट्रिकल रिपेयर वर्क में स्वागत है। दोस्तों आज हमारे पे एक मिक्सी रिपेयरिंग के लिए आई है। पोलर की मिक्सी है दोस्तों ये। दोस्तों अब इसको मैं देखता हूँ पहले इसका प्लग लगा के स्विच बोर्ड में क्या रिस्पॉन्स आ रहा है। ये देखिए हमने सॉकेट में लगा दिया है। ये देखिए सॉकेट में लगा दिया है और ये स्विच ऑन है इसका। और ये देखिए किसी प्रकार का कोई रिस्पॉन्स नहीं। देखिए स्विच ऑन है, देखा स्विच की तरफ दिखाइए आप। ये देखिए आप स्विच ऑन है, किसी प्रकार का रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है दोस्तों। और ये दोस्तों इसमें ये प्ले है, ये देखिए आप इसकी प्ले खत्म करनी है और इस मोटर को चेक करते हैं हम क्या प्रॉब्लम है, फिर इसे सही करके दिखाते हैं आपको। कवर ओपन कर लिया है, अब इसके अंदर देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। ये पहले दोस्तों हमने ऑटो कट का तार आपस में डायरेक्ट कर लिया, ऑटो कट के कनेक्शन ख़त्म कर दिए। मेरा कहने का मतलब ये है। अब ये दोस्तों देखिए मैं इसका प्लग अपने बोर्ड में लगा रहा हूँ। ये हमने प्लग लगा दिया। ये देखिए दोस्तों इसका ऑटो कट में प्रॉब्लम थी और ये वर्क कर रही है। ये देखिए लेकिन बट जो ये प्ले है इसके अंदर वो ख़त्म करनी है हमें और इसको चेक करेंगे। चलिए वीडियो में आगे चलते हैं। तो मोस्टली इस तरह की कपलिंग को खोलने के लिए इस तरीके का पेचकस का यूज़ होता है। ये देख लीजिए आप। चलिए बिना देरी के हम कपलिंग को ओपन करते हैं। इसकी मैं बारीकी बता रहा हूँ आपको। ये हमेशा जिस साइड हम नट टाइट करते हैं उस साइड ये खुलता है। ये देखिए हम राइट साइड बना रहे हैं पेचकस को अपने, ये राइट साइड खुलेगा। यानी कि दोस्तों आई रिपीट, ये राइट साइड खुलता है। जैसे कोई भी नट मोस्टली राइट साइड टाइट होता है, उस साइड ये खुलता है। इस चीज़ को दोस्तों ध्यान रखना, अन्यथा नट खुलेगा नहीं। ये देखिए दोस्तों हमने इसकी कपलिंग ओपन कर ली है और ये 3 नट होते हैं। यहाँ से अगर आपको कोई मोटर ओपन करनी है तो ये खोल के आप ओपन कर सकते हैं। चलिए वीडियो में आगे चलते हैं। देखिए दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, तीनों नट यहाँ पे खोल के हमने ये नट होते तीनों यहाँ से जाते हैं। देखिए मिक्सी की मोटर को हमने ओपन कर लिया दोस्तों। अभी आपको नहीं ओपन के लिए दोस्तों ये देखिए अभी मैं दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। ये शाफ्ट हमारी किस तरीके से इसके अंदर प्ले इस मोटर को ओपन करके दोस्तों हम इसमें वाटर डाल देंगे। वाटर डालने में इसकी प्ले खत्म हो जाएगी और इसमें ऑयलिंग वगैरह करके इस मोटर को फिर दोबारा मिक्सी में फिर करके आपको चला के दिखाते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो में आगे चलते हैं बिना देरी के। तो 8 नंबर की गोटी से इनके 2 पेच होते हैं मोटर पे। हम इस तरीके से मिक्सी की मोटर ओपन कर लेंगे जिससे कि आर्मेचर और इसकी फील्ड अलग हो जाएगी और फिर हम इसमें वाशर डाल के इसकी प्ले ख़त्म करेंगे। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं वीडियो में। ये देखिए दोस्तों हमने इस मोटर का हर पार्ट अलग कर लिया। इसे दोस्तों आर्मेचर बोलते हैं। ये कम्यूटेटर होता है जिस पर कार्बोरेटर चलते हैं और ये दोस्तों इसकी फील्ड होती है, इसे फील्ड बोलते हैं। और दोस्तों जो प्ले थी इसके अंदर हम यहाँ ये देखिए आप, ये जो इसकी प्ले थी जो ऊपर नीचे हो रहा था, ये इसमें हम यहाँ इस तरीके से वाशर डाल देंगे 2 और ये इसकी प्ले खत्म हो जाएगी और मिक्सी को हम फिट कर देंगे। क्योंकि दोस्तों अगर किसी भी रिपेयरिंग सेंटर पर जाएंगे तो आपको क्या देगा, इसको पुश कर देगा, अन्यथा कुछ ही बता देगा। बाकी वाशरों की प्ले होती है। चलिए वीडियो में आगे चलते हैं, सेट करते हैं। तो हमारी मोटर फिट हो चुकी है, इसमें किसी प्रकार की प्ले नहीं है। प्ले चेक करूँगा आपको बाद में मिक्सी में बोर्ड फिट करने के बाद। ये दोस्तों हमारा पॉइंट होता है, कार्बन का पॉइंट होता है। यहाँ पर हम कार्बन डालेंगे और ये देखिए मैं नए कार्बन ले लिया। तो कार्बन आपको डाल के दिखाते हैं, उसके बाद मोटर चला के दिखाएंगे आपको। ये देखिए इस तरीके से क्लिप लगा देते हैं। इसमें वायर भी जुड़ा होता है इस क्लिप में ताकि कार्बन करंट मिले। ये देखिए लगा दिए, दूसरा कार्बन डालेंगे और ये देखिए आप दोस्तों कितनी आसानी से हमने इसे डाल दिया है। ये देखिए आप दोबारा सेकंड कार्बन है। ये देखिए इसकी पत्ती हमने इसमें लगा दी, इसमें वायर जुड़ा हुआ है। ये देखिए दोनों कार्बन लग गया दोस्तों आपके सामने कुछ ही सेकंड में। और ये देखिए दोस्तों मैं इसको मोटर को आपको ये देखिए कितनी स्मूथ घूम रही है। देखिए और देखिए किसी प्रकार की प्ले नहीं इसके अंदर। ये देखिए मैं ऊपर नीचे कर रहा हूँ शाफ्ट को। ये देखिए किसी प्रकार प्ले नहीं से दोस्तों से फिट करते हैं बॉडी में। ये देखिए दोस्तों ये हमारी पूरी मोटर फिट हो चुकी है। ये नट होता है दोस्तों, मैं उसको बारीकी से इसलिए दिखा रहा हूँ आपको। इसको घुमाना है हमें उल्टा, जिस साइड में खुलता है उस साइड ये टाइट होगा। आप देखिए पेचकस किस तरीके से घूम रहा है। ये देखिए ये लेफ्ट साइड घुमा रहे हैं अपना। ये देखिए आप इस साइड ये टाइट होगा। इसको ध्यान रखना दोस्तों, जिस साइड टाइट होता है उस साइड खुलेगा ये, और जिस साइड खुलता है उस साइड टाइट होगा। इसका उल्टा होता है दोस्तों, नहीं तो आप अन्यथा कपलिंग खोल ही नहीं पाएंगे। आप कहेंगे मैंने क्या बता दिया वीडियो में। ये देखिए दोस्तों पूरी मिक्सी हमारी फिट हो चुकी है और ये देखिए आप इसकी प्ले, ये प्ले नहीं है इसके अंदर बिल्कुल भी दोस्तों। मैं से ऊपर नीचे कर रहा हूँ मूवमेंट। ये देखिए ये आपको लग रहा होगा हल्का सा प्ले दोस्तों इसलिए छोड़ा जाता है वार्सल, ताकि मूवमेंट इसकी बिल्कुल फ्री हो सके। अगर वार्सल ज़्यादा डाल देंगे तो टाइट हो जाएगी मिक्सी। हमेशा थोड़ी हल्की सी प्ले, माइनर सी प्ले रहने दीजिए, इतनी इसके अंदर है जिससे कि स्मूथ वर्क कर सके। अब ये देखिए मैं घुमा के दिखाता हूँ। ये देखिए आप
रहा था इसका, ये इस वजह से आवाज़ कर रहा था। बाकी मिक्सी में कोई साउंड नहीं है, इतना साउंड मिक्सी करती है। इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक डाल दिया है, उसको आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय